Hello students, very good morning and Jai Hind everyone. You all are welcome to our ELGA online classes. Now children, open your SR2. Can you see this picture over here? It's dice and wall. Then come to SR3, beginning sound, elephant and needle. Okay, let's start. Let us learn some beginning sound. Dark dice, dark dice, da, da, da. Wide wall, wa, wa, wa. Elephant, elephant, e, e, e. New needle, n, n, n. Now children, open your workbook WS7 and that is your question 1. Circle the picture with the odd beginning sound. You all are knowing that we have to circle the picture with the odd beginning sound. Odd means different. A. Can you see 3 pictures are there in a line? I will explain you one. And then B, C and D you have to complete by yourself. Okay, can you see the first picture? Dog. And the beginning sound is D, dog. Second picture, bus. B, bus. And the third picture is dice. D, dice. Children, just tell me. Who is going to tell me? Which is the odd beginning sound? And then circle it. Yes, it's bus. Did you get it? तो आपको different जो sound होता है odd वाला वो आपको circle करना है. Understood? जो 3 picture में से एक ही होगा. Did you got my point बेटा? Now rest of the B, C and D you do by your own self. आप अपने आप कीजिए. Now children, just check your answer. आपने ठीक से किया है, then just check it. Now, I am going with my second topic and that is your whole words, new words. Okay, here I make you taught 5 new whole words. Let's revise this one. Pack, pack, some, some, where, where, going, going, for. Now, open your notebook and I will take your dictation for it also, okay? In my Google Meet. Children, you have to open your WS8 and that is your whole words. Here, I will read the sentences. Read the sentence and mark the word from the box in the same color. Can you see the boxes? Look, in the pack it is red color. Some blue color. Where orange color. Going is green color. And for is pink color. Now I am going to read all the sentences. Okay. Then you have to just find out the whole words. Which are given in the boxes. आपको जो box में whole words दिए है, वो 5 whole words को find out करना है. And then, आपको जो ऊपर color mention किया है, वो ही color आपको करना है. I am doing once for you. A. Where are you going? Where are you going? ऐसा लिखा है यहाँ पे बेटा. तो, इसमें आपको होल वर्ड्स कौन से मिले? वेयर कौन से मिले आपको होल वर्ड्स बेटा? इट्स वेयर. वेयर पहला एंड सेकेंड इज गोइंग. ओके, तो जस्ट कलर इट. वेयर गोइंग, उसको कलर कीजिए. वेयर पे कौन सा कलर था? ऑरेंज.
और गोइंग विच कलर, कौन सा कलर था गोइंग पे, ग्रीन, देन कलर इट. देन सेम वे आई एम रीडिंग द रेस्ट ऑफ द सेंटेंसेस, लिसन इट केयरफुली, फाइंड द होल वर्ड्स, आप होल वर्ड्स फाइंड आउट करो एंड देन उसको कलर करो. बी पैक सम फ्रूट्स फॉर मी, इसमें टू होल वर्ड्स है, पैक सम. ओके सी सम ऑफ अस आर वेरी सैड. डी आई वॉज गोइंग टू स्कूल. ई वॉट इज फॉर डिनर. एफ आई विल पैक माई बैग. जी वी आर गोइंग टू द पार्क. एच आई एम गोइंग फॉर अ पिकनिक. आई सम ऑफ अस आर हैप्पी. जे वेर इज योर पेंसिल. नाउ आई एम कमिंग विथ माई रीडिंग लिसनिंग कॉम्प्रिहेंशन पार्ट एंड आई हैव रिटन वन वर्ड ओवर हियर, सिक्वेंसिंग. इन अवर अर्ली प्रीवियस वीडियोज मैंने आपको ये सिक्वेंसिंग समझाया था. स्टोरी में इवेंट्स होते हैं, वो डिस इनकरेक्ट ऑर्डर में होते हैं, उसको हम सही करेक्ट ऑर्डर में रखते हैं, उसको बोला जाता है सिक्वेंसिंग. अंडरस्टूड. लुक आई एम शोइंग यू सम पिक्चर. वन बॉय इज टेकिंग बाथ, ना रहा है, एक बच्चा ना रहा है. सेकेंड पिक्चर, वन बॉय रेडी होके वॉज स्टैंडिंग ऑन द रोड फॉर द बस. ओके नाउ दिस बॉय अगेन इज ब्रशिंग द टीथ. नाउ टेल मी द बॉय इज गेटिंग रेडी फॉर द स्कूल. तो ये क्या पूरे ऑर्डर्स में है? नो इज इनकरेक्ट, इज इनकरेक्ट, वो पूरे इनकरेक्ट ऑर्डर में है. पहला पिक्चर, चिल्ड्रन जस्ट थिंक, व्हेनेवर वी जस्ट गेट अप फ्रॉम द बेड इन द मॉर्निंग, हम जब सुबह में उठते हैं बेड पे से, वॉट वी डू फर्स्ट, सबसे पहले हम क्या करते हैं? कैन एनीबडी टेल मी, कोई मुझे बताएगा? वी ब्रश अवर टीथ. यस नेक्स्ट वी आर गोइंग फॉर द बाथ, हम बाथ लेते हैं, नहाते हैं. देन वी आर गेटिंग रेडी, दिस इज नंबर थ्री. एंड देन लास्ट वन, जब हम रेडी हो जाते हैं, वी आर गोइंग फॉर द स्कूल एंड वेटिंग फॉर द बस. अंडरस्टूड. लुक दिस इज नंबर वन, ब्रशिंग टीथ. नंबर टू इज टेकिंग बाथ. नंबर थ्री इज गेटिंग रेडी. एंड नंबर फोर इज वेटिंग फॉर द बस. अंडरस्टूड. अभी आपको समझ में आया कि सीक्वेंस में कैसे ऑर्डर करते हैं? सेम वे बच्चास, नाउ यू हैव टू ओपन योर SR4. दिस इज योर स्टोरी पिकनिक टाइम. आप ऑब्जर्व करिए पिक्चर्स को, नंबर वन पेज से लेके जितने भी उसके नंबर्स हैं, नंबर 7, नंबर 8, नंबर 9, नंबर 10, नंबर 11 एंड लास्ट वन इज दिस नंबर 12. आप सबको, सब पिक्चर्स को ऑब्जर्व करिए बच्चास, कि कौन सा पिक्चर पहले है, फिर रिया ने क्या किया, देन व्हाट शी पैक्स अगेन, उसको किसने हेल्प की. जस्ट ऑब्जर्व द पिक्चर. ओके यू कैन ऑब्जर्व फ्रॉम योर SR बुक ऑल्सो, टिल SR7, SR4 से लेके SR7 तक. नाउ चिल्ड्रेन ओपन योर वर्क बुक एंड दैट इज योर WS8, वर्कशीट 8, क्वेश्चन 2, सिक्वेंसिंग. कट द पेस्ट, कट एंड पेस्ट द पिक्चर्स इन द सिक्वेंस. बेटा देखो, ऊपर प्लेन बॉक्स दिया गया है, ऊपर 1, 2, 3 नंबर भी लिखा है, तो आपको नीचे जो पिक्चर दिए गए हैं, देखो वहाँ पे सीजर है, सीजर ड्रॉ की है. ओके आई एम शोइंग यू सीजर. ये सीजर है, उसका मतलब है वहाँ डॉटेड लाइन से यू हैव टू कट द पिक्चर. टेक योर पेरेंट्स हेल्प, मम्मी पापा की हेल्प लीजिए.
सारे तीनों तीन पिक्चर को कट करिए, तीनों तीन पिक्चर को कट करिए. कैन यू सी? यस, कट ऑल थ्री पिक्चर्स और स्टोरी देखिए एसआर बुक में, एंड देन उसको सही ऑर्डर में ऊपर ग्लू से पेस्ट करिए. पेस्ट विथ द हेल्प ऑफ ग्लू फेविकॉल ऑल्सो, एंड टेक द हेल्प ऑफ योर पेरेंट्स. आपके पेरेंट्स की हेल्प लीजिए, अंडरस्टूड? और उसको सही सीक्वेंस में पेस्ट करिए बेटा. डिड यू गेट माई पॉइंट? समझ में आ गया आपको? नाउ ओपन योर WS5 वर्कशीट 5, जहाँ पे बेटा आपने लास्ट प्रीवियस क्लास में पिक्चर ड्रॉ किया था. गोइंग फॉर अ पिकनिक, आई एम गोइंग फॉर अ पिकनिक हमारा टॉपिक था. तो हमने क्या ड्रॉ किया था? बॉय और गर्ल. और फिर हमारा सेकेंड था कि हम पैकिंग क्या करते हैं, व्हाट वी आर पैकिंग, कैरी करके क्या लेके जाते हैं व्हाइल गोइंग फॉर अ पिकनिक. तो मैंने ड्रॉ किया था गर्ल, बिकॉज आई एम अ गर्ल, एंड फूड ड्रॉ किया था. ओके, तो इफ़ योर वर्क इज इनकम्प्लीट देन कम्प्लीट इट फर्स्ट. पहले ड्रॉइंग खत्म करिए WS5 पे. देन चिल्ड्रेन लुक, आई एम गोइंग टू आस्क यू सम क्वेश्चन. हु इज दिस? ये कौन है? देन दिस इज मी, ये मैं हूँ, गर्ल हूँ मैं. दिस इज गर्ल, दिस इज मी. नाउ माई सेकेंड क्वेश्चन इज वॉट हैव यू पैक्ड, आपने क्या पैक किया है? आप ओपन करिए आपका पिक्चर एंड जस्ट थिंक आपने क्या पैक किया है. आपने क्या ड्रॉ किया था? आपने वाटर बॉटल ड्रॉ किया था, सॉफ्ट ड्रिंक्स ड्रॉ किया था, या समोसा ड्रॉ किया था, प्लेट्स ड्रॉ किया था, फूड पैकेट्स ड्रॉ किए थे? आप क्या लेके जा रहे थे पिकनिक पे? देन लेबल इट कि आप क्या लेके जा रहे थे. जैसे कि व्हाट हैव यू पैक्ड? आई हैव पैक्ड फूड, आई हैड पैक्ड फूड, मैंने खाना पैक किया था. माई थर्ड क्वेश्चन चिल्ड्रेन, वेयर आर यू गोइंग? आई एम गोइंग फॉर अ पिकनिक, मैं पिकनिक जा रही हूँ. अंडरस्टूड? सेम वे, जस्ट फॉर योर होमवर्क, अभी किसी का भी बाकी है. लुक, आई हैव सोन द कलर्स ऑल्सो, कलर इट नाइसली एंड कंप्लीट योर होमवर्क एंड डू रीडिंग ऑफ योर पिकनिक टाइम स्टोरी. ओके चिल्ड्रेन, टिल देन टेक केयर, बाय बाय.